अस्सलाम वालेकुम मेरे वीरों की हाल। उम्मीद करता मेरे तमाम भरा ਜਿਹੜੇ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਠੀਕ ਉਸਨ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋਂ ਵੈਲਕਮ ਸਾਡਾ ਇਹਦੇ ਨਵੇਂ ਵਲੌਗ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅੱਜ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਟੌਪਿਕ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ। ਮੇਰੇ ਵੀਰੋਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਕਿ ਬੱਕਰੀ ਫਾਰਮਿੰਗ ਦਾ ਇੱਕ ਐਸਾ ਤਰੀਕਾ ਜਨਾਬ ਕਿ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਜਨਾਬ। ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਮਹੀਨੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਔਰ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪੈਸੇ ਇੰਜੋਏ करने और मज़ा लेना है। मेरे वीरों ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਤਰੀਕਾ YouTube ਤੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ। अच्छा जी तुसां करना की है, सब तो पहले तुसां जनाब किसी अच्छी मंडी तो जाके अच्छा और तगड़ा ब्रीडर खरीदना है। ठीक है, तुसी जी ब्रीडर लेके घर आ गए। हुण जी तुसां काम ये करना है कि जी तुहाडी अपनी करीबी मंडी है, करीबी मंडी तो जाके तुसां जनाब जड़ियाँ बकरियाँ कमज़ोर लागिर और जनाब जड़ियाँ सस्तियाँ बकरियाँ जनाब मतलब गोश्त के बाद तुसां वो खरीदनियां जिंदी के रेंज तुहानूं मिलनी है 25 तो 30 हज़ार दरम्यान। हुण ये तुहाडे ते डिपेंड करता है तुहाडे कोल इन्वेस्टमेंट कितनी है। तुसां जनाब 25 बकरियां खरीद सकते हो, 50 बकरी खरीद सकते हो, ये तुहाडे ते डिपेंड करता है। तुसां जनाब उन्होंने लैके अपने फार्म ते आ जाना है। तुसां जिन्होंने उन्हां बकरियां नूं को एक महीना जनाब ना अच्छी और तगड़ी खुराक खवानी है, उन्होंने अच्छी बेहतरीन खुराक देकर उन्होंने जनाब मोटियां ताज़ा करना है। मोटियां ताज़ा करके उन्होंने क्रॉस करवा के सिर्फ 4.5 महीने बकरियां अपने कोल रखना है। हुण जनाब बकरी फार्मिंग दे तकरीबन 95% जिहड़ा बकरी फार्मर का नुकसान हुंदा वो सर्दियों दे विच हुंदा है और ये तुहानूं मैं तरीका ऐसा दसदा पिया कि तुसीं इस सीजन अपना गर्मियों दे विच ला सकदे हो। तुसां जनाब बकरी नूं क्रॉस करवाना है, 4.5 महीने नूं अपने कोल रखना है। 4.5 महीने तो बाद जिस टाइम बकरी नेड़े आ जाए, सूवन के बच्चे देने के करीब होवे, उस टाइम तुसां जनाब बकरी नूं लैके मंडी टोर जाना है। ये जनाब कुदरती गल है कि जिस टाइम बकरी के पेट के बच्चे होंगे हैं वो कुदरती मोटी और ताज़ी और सेहतमंद लगती है। तुसां जी बकरी जी 20-25 हज़ार की खरीदी होनी है, वो ही तुहाडी बकरी जनाब 60 तो 65 हज़ार की सेल होनी है। हुण जिहड़े बंदे 21-22 महीने मेहनत करके बकरी तो बच्चे लैके उन्होंने पाल के कुर्बानी ते सेल करना है, अगर तुसी उस बंदे तो 10,000 घट भी कमा रहे हो तो मेरे वीरों तुसी 5 महीने च सोचो ना कि तुसी 5 महीने च कमा रहे हो, वो 21-22 महीने च कमा रहा है। समझ आउंदी पई गल दी? अगर तुहाडे तो 10,000 वध भी कमा रहा तो मेरे ख्याल दे तुसी बेहतर हो। तुसी जनाब सर्दियों तुहाडी जिहड़ी बकरी बीमार होने का खतरा है, बकरी नूं मरण का खतरा है, तुसी सर्दियों कम ना करो। सर्दियों तुसी अपना फार्म बंद कर दो। ठीक है, गर्मियों मुड़ स्टार्ट कर लो। तुसां गर्मियों के सिर्फ 5 महीने मेहनत करनी है, तुहानूं मुनाफा जनाब जी बकरी 20-25 हज़ार की खरीदनी है, तुहानूं मुनाफा 2-3 गुणे मुनाफा ज़्यादा होना है। और जनाब गब्बन बकरी की इस टाइम डिमांड भी है। सिर्फ बस तरीका कार है कि तुहानूं मंडी तो खरीदारी करने का पता होवे। तुसां जनाब सेहतमंद जी 40-50 हज़ार की बकरी नहीं खरीदनी। तुसां कमज़ोर लागिर जी कि तुसीं मसे चाह के घर लै आओ, इंज भी नहीं कि मतलब कि उन्हें मर जाए, मतलब कोई साथ साथ होवे, कोई उन्हें गुंजाइश होवे कि जिन्हों खुराक देते हैं वो दोबारा जनाब अपना जो जिसम है वो रिकवर कर जाए और सेहतमंद हो जाए। मेरे वीरों जेड़े मेरे भरा ये जनाब सबर नहीं कर सकते, जेड़े ज़्यादा मेहनत नहीं कर सकते, जिन्हें जनाब होर भी सह मतलब काम धंधे होंगे वो चुप करके ये बकरियां खरीदो। अच्छा तगड़ा ब्रीडर होवे उन्होंने छोड़ो, क्रॉस होवन उन्होंने जनाब तुसी सबज चारा जी आम रूटीन तुहानूं खुराक अवेलेबल है सस्ती वो पाई जाओ। जिस टाइम तुहाडी बकरी करीब आवे उस टाइम बकरी सेल करके अच्छा खासा मुनाफा अर्न करके लो जी सारा साल अपनी चस चाओ। लो जी मेरे वीरों जो मुमकिन हकायकान तुहानूं जिहड़ा जनाब तरीका मेरे ज़हन च आया है और ये 1-2 भरा जनाब अगे कर भी रहे हैं, मैं उन्होंने जानता भी हाँ, मैं तुहानूं भरावां दे नाल शेयर कर दिता है। जिहड़े मेरे भरा वीडियो ते नवें वो जनाब वीडियो नूं लाइक भी करो, शेयर भी करो और चैनल नूं सबसक्राइब भी करो, बैल आइकन नूं लाजमी क्लिक करो। लो जी मेरे वीरों मिलते हैं इस तो अगली वीडियो दे विच। जज़ाक अल्लाह।